हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का कौशल विकास और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी हमारे, ये दोनों आदमी मिलकर आज के युग में जो हमारे बच्चे पढ़ाई का पूरा अपना स्टैंडर्ड जो पूरा नहीं कर पाते हैं, जो बीच में किसी कारण से अगर पढ़ाई अगर छोड़ देते हैं, तो उनके लिए हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी को, माननीय मुख्यमंत्री जी को ये सोच आया, उन बच्चों को अगर कौशल विकास हम करवाते हैं, कौशल विकास में सब कुछ आता है। आज तो यहाँ जो हम आए हैं सेंटर पर, वहाँ कंप्यूटर से लेकर और आपके सिलाई मशीन से लेकर, यहाँ टूटे हुए फ्रिज से लेकर, मोबाइल से लेकर सारी चीज़ की पढ़ाई हो रही है। यहाँ तक कि हमारे छोटे छोटे चीज़ की जानकारी लोगों देश के प्रधानमंत्री के ड्रीम प्रोजेक्ट का आज ढाका के शहर में उद्घाटन माननीय सांसद के द्वारा जो किया गया है, इसका लक्ष्य इस अनुमंडल क्षेत्र के बेरोजगार युवाओं को कंप्यूटर, वॉशिंग मशीन, एसी, फ्रिज का क्लास कराकर, उनको शिक्षा देकर, उनका ट्रेनिंग कराकर और उनको ट्रेंड करके 3 माह के बाद 3 माह का ये क्लास चलेगा। जो ट्रेनिंग 3 महीना के करते या करती है, उस छात्र छात्राओं का मिनिमम कम से कम उम्र 18 साल होना चाहिए। उसके साथ वह छात्र छात्रा जो एक इसमें प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का जो पहले था वह डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट से चलता था, अब वो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना को ये अब स्टेट से जोड़ दिया है। इसलिए बहुत सारे फर्जी होने के कारण, सही ढंग से काम न होने के कारण ये प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना को हर स्टेट से, अपने अपने स्टेट से प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना को जोड़ा। इसमें साथ में ये बिहार में BSDM, बिहार स्किल डेवलपमेंट ऑफ मिशन, इसके साथ जुड़ा हुआ है। जो बिहार स्किल डेवलपमेंट ऑफ मिशन में जो 1000 रुपया 1000 रुपये पर बच्चा के हिसाब से दिया जाता है, जो सिक्योरिटी मनी होता है, जो 3 महीना का ट्रेनिंग देने के बाद उन छात्र छात्राओं को जॉब भी दिया जाता है। जो